Yeah, so Moments, Chapter 9, The Beggar by Anton Chekhov. Okay, so what we have come to know, there is a beggar and his name is Lashkov. But you might have noticed that till now, I mean, we are going through the story, but till now, we don't have got his name anywhere. Okay, so this is something very interesting that nowhere his name is mentioned till now. Maybe in next portion you might get it. So let us see when we will get his name mentioned in the story. So till now we have found only Olga and Sergei. Their names are there, but Lashkov's name is not anywhere. Okay. Well, so we have completed up to this much. Am I right? What do you say? Natak ho gaya tha na? Yes, my dear sir. Good morning, good morning. So I hope this much we have done. In previous class, we were reading this paragraph. So half a ruble was given to Lashkov, okay, and Sergei informed him that he can come anytime. It will be much better to come on first day of each month so that he can earn money and survive. So Sergei, of course, he is doing a noble job, a noble thing, okay. He is trying to save a spoiled man, a spoiled life of man, you can say also. Well, so let us move to the next slide. What does it say? Before moving to the next slide, you need to turn on a virtual eye so that I can see you. Yes, all of you have that virtual eye. So I'm waiting. Okay. As usual, very few students. Mm-hmm. Okay. Yeah. What a nice classroom. Everyone is serious. Very, very serious. Don't worry, I will not call 111. Sorry, 101. Okay. Itne bhi serious nahi hai. Okay, so now you can turn it off. So let us move to the next slide. Okay, so here you go. On the first of the month, the waif. मीनिंग उसका मतलब जो है स्ट्रे होता है एंड आई थिंक यू नो द मीनिंग ऑफ स्ट्रे एनिमल्स बोलते हैं ना जो सड़क पे घूमते रहते हैं बंजारा जिनका कोई ठिकाना नहीं है उसे हम लोग कहते हैं स्ट्रे ऑन द फर्स्ट ऑफ द मंथ द वेफ मेड हिज अपीयरेंस एंड अगेन अर्नड अ रूबल ऑल्दो ही कुड बेयरली स्टैंड ऑन हिज लेग्स फ्रॉम दैट डे ऑन He often appeared in the yard and every time work was found for him. So see, now Lashkov, he has got permanent job, you can say. There is always work for Lashkov in the house of Sergei. And he used to visit very frequent. Okay. So, nice thing. I mean, now you can see that Lashkov needs not to beg. Se abhi bheek mangne ki zarurat nahi hai. Theek hai, lekin ek twist hai aur wo twist ya phir suspense keh sakte hain aap, wo aakhri mein khulega. Theek hai? Ab wo kya-kya kaam karta hai? Lashkov kya-kya kaam karta hai Sergei ke ghar? Yahan aap dekh sakte ho. Now, he would shovel snow.
Now put the wood shed in order. Now beat the dust out of rugs and mattresses. Every time he received from 20 to 40 kopecks. And once even a pair of old trousers were sent out to him. So now you can see there is always work for Lushkov, and Lushkov, along with money, he was also getting clothes from Sergei, like trousers. और वो क्या क्या काम कर रहा है वो स्नो को हटा रहा है एंड यू नो दैट रशिया इज अ प्लेस वेरी कोल्ड एरिया तो वहाँ स्नो का बहुत प्रॉब्लम होता है तो यार्ड्स जो उसके सर्गे के घर से लेकर शेड तक जो पैसेज था वहाँ पर बर्फ जमा हुआ रहता था डर्टी तो उसे बर्फ को साफ करता था और क्या करता था रग्स का मतलब होता है मैट को डस्टिंग किया करता था सो घर में जो एक सर्वेंट जो सब काम करता है Lushkov इज ऑल्सो डूइंग द सेम है ना एंड दिस इज वेरी हेल्पफुल टू हिम ऑल्सो क्लियर सो दिस इज वेरी इजी पैराग्राफ टू अंडरस्टैंड लेट अस मूव टू द नेक्स्ट पैराग्राफ ओके When Sergei moved into another house, he hired him to help in the packing and hauling of the furniture. Hauling का मतलब होता है moving. Of course, अभी वो place change कर रहा है तो उनको furniture को move करना होगा. उस काम के लिए Sergei ने Lushkov को बुलाया. This time, the waif was sober, gloomy, and silent. So here you can see a big change. In Lushkov, okay, and that change, you know, it was really a good sign. एक बहुत अच्छी sign Lushkov के अंदर दिखा, and Sergei was, you know, happy. Then, what is that? He hardly touched the furniture and walked behind the wagons, hanging his head, not even making a pretense. Of appearing busy. So today Lushkov is very quiet and calm. बहुत शांत शांत सा है और उसका जो सिर है वो भी झुका हुआ है hanging his head. और not even making a pretense. Pretense, pretend, pretend आप सुने हो ठीक है pretense जो है वो noun है pretense का मतलब क्या होता है a false appearance. हम लोग बोलते हैं ना क्या प्रिटेंड कर रहे हो मतलब ठीक है ही इज प्रिटेंडिंग लाइक दैट सो वो किस चीज का प्रिटेंस नहीं कर रहा था ऑफ अपीयरिंग बिजी ठीक है सो वी कैन सी दैट ही इज वेरी सैड Lushkov इज वेरी सैड देन ही ओनली शिवर्ड इन द कोल्ड एंड बिकेम एम्बैरेस्ड व्हेन द कार्टर्स जीर्ड एट him for his idleness, his feebleness, and his tattered fancy overcoat. After the moving was over, Sergei sent for him. Well, so carters means packing and moving के लिए packers movers होते हैं private companies होते हैं उनके पास truck वगैरह होता है और कई सारे लोग उस company में काम करते हैं तो वहाँ जो सामान शिफ्ट करने के लिए जो लोग आए हुए थे कंपनी से उन लोग Lushkov को बहुत चिढ़ा रहे थे मॉक मतलब मजाक उड़ा ठीक है दे वर मॉकिंग ऑन Lushkov एंड वो किस पे मॉक कर रहे थे उसके आइडलनेस मतलब लेजीनेस वो चुप चुप गुमसुम सा बैठा वहां पर था उसके जो आइडलनेस है उस पर उन लोग मॉक कर रहे थे उसके फीबलनेस मतलब क्या होता है फीबल का मतलब मैंने इसके पहले बताया था इफ यू कैन रिमेम्बर वीकनेस ओके फीबलनेस यू कैन से वीकनेस देन हिज टैटर्ड फैंसी ओवरकोट सो इफ आई आस्क यू व्हाट डू यू मीन बाय टैटर्ड कंटेक्चुअल मीनिंग अगर आप निकालते हो टैटर्ड का मीनिंग क्या हो सकता His tattered fancy overcoat. Yes, my dear students, no need to search in Google. You can guess what does it mean. एक overcoat है जो Lushkov पहना हुआ है अब वो overcoat tattered है
कैसा हो सकता है उसका ओवर? यस माय डियर स्टूडेंट्स, वेटिंग फॉर योर आंसर. यस करेक्ट चिल्ला, यू मस्ट स्पीक रादर यू सेंड. गौरव जैन, यस गौरव, योर आंसर इज राइट बट इट इज क्वाइट फनी. यस हरित, दैट यू कैन से क्लेवरली. चेलनाज आंसर इज एब्सोल्युटली करेक्ट बट व्हाट अबाउट अदर्स? सी द पोर्शन ऑफ इंग्लिश वोकैबुलरी कांट बी एसिमिलेटेड. मतलब इंग्लिश का जो वोकैबुलरी है वो एक समंदर है, ठीक है, याद तो नहीं किया जा सकता बट समटाइम वी कैन अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ द वर्ड बाय अप्लाइंग कंटेक्चुअल एस्पेक्ट. ठीक है, यस ओल्ड एंड टोन, ये इसका अव्यय सही है. एक और एक वर्ड इसके साथ आप यूज कर सकते हो, शैबी, एस एच ए डबल बी वाई, शैबी, फटा हुआ, पुराना एकदम, ठीक है, कलर उसका निकल गया है, दैट इज कॉल्ड टैटर्ड. ठीक है, सो द कार्टर्स वो मॉकिंग ऑन हिम, और इससे वो एम्बेरस तो हो रहा था, कौन? लश्कॉप. लश्कॉप जो है इस सबसे एम्बेरस्ड हो रहा था. यस शौर्य जैन, यू वांट टू से समथिंग? ओके आई डोंट, ओके आई थिंक आई मिस्टेक, यू रेज्ड योर हैंड. वेल नाउ लेट अस मूव, देखते हैं आगे क्या हो रहा है. नाउ इट इज से, अभी सर गई कह रहे हैं, वेल आई एम हैप्पी दैट माई वर्ड्स हैव टेकन अफेक्ट, ही सेड हैंडिंग हिम अ रूबल. हियर्स फॉर योर पेन्स, आई सी यू आर सोबर एंड हैव नो ऑब्जेक्शन टू वर्क. वॉट इज योर नेम? लश्क ऑफ. ओ माई गॉड, इतने दिन बाद सगे जो है उसका नाम पूछा है, ठीक है, और एक रूबल भी उनको दिया सगे ने, ठीक है. एंड व्हाट इज सेइंग? हियर्स फॉर योर पेन्स. इन इंग्लिश देर इज अ प्रोवर्ब, नो पेन्स नो गेन्स, यू नो दैट? आई थिंक यू मे नो दैट, है ना, मेहनत नहीं करोगे तो फल नहीं मिलेगा. सो यहाँ पर वही यूज किया गया है कि जो तुमने जो पेन उठाया, तुमने जो काम किया, मेहनत किया, ये उसका फल है. आई सी यू आर सोबर एंड हैव नो ऑब्जेक्शन टू वर्क. सो सगाई सेइंग कि यस देयर इज अ चेंज इन यू, नाउ यू डोंट हैव एनी ऑब्जेक्शन टू वर्क, नाउ यू आर नॉट गोइंग टू बेग. सो दिस आई रियली आई लाइक एंड आई एम सो हैप्पी. सो बाद में आज उसने नाम पूछा, व्हाट इज योर नेम? तो द बेगर सेड लश्कॉफ. वेल लश्कॉफ, आई कैन नाउ ऑफर यू सम अदर क्लीनर एम्प्लॉयमेंट, कैन यू राइट? सो नाउ देयर इज अ जॉब ऑफर फ्रॉम सरगई एंड यू नो इट इज रियली अनएक्सपेक्टेड फॉर हिम. लश्कॉफ के लिए तो अनएक्सपेक्टेड था. और इसके पहले जब लश्कॉप को वर्क सजेस्ट किया गया था, है ना, सर्वे ने इससे पहले जब पूछा था, तब उस टाइम लश्कॉप काम के लिए तैयार नहीं था. लेकिन नाउ यू कैन सी व्हेन सर्वे आस्क्ड कि क्या तुम काम करोगे, लिख सकते हो तुम, कैन यू राइट? उसने कहा आई कैन. ठीक है, टुडे ही इज नॉट गिविंग एनी काइंड ऑफ एक्सक्यूज, दैट मीन्स यस He has changed himself. ठीक है, अपने आप बदल दिया है उन्होंने. ठीक है, so ये एक उनके लाइफ का बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा, है ना. लश्कॉप को जो है सरगई ने एक अच्छा क्लीनर एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, क्लीनर एम्प्लॉयमेंट क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि ऑफकोर्स लिखना एक वाइट कॉलर जॉब है, ये कोई साफ सफाई या लो कैटेगरी का काम नहीं है. That's why it is called cleaner employment. Then what happened? Sergei ne use ek letter diya. Then take this letter to a friend of mine
tomorrow and you will be given some copying to do. Then suggestion hai unke taraf se, work hard, don't drink, and remember what I have said to you. Goodbye. So this is the you can say ki second last meeting is story mein. Is story mein ये वो सेकेंड लास्ट टाइम वो मिल रहा है लश कॉप से, ठीक है ना, क्योंकि सरगई जो अभी कहीं और शिफ्ट हो रहा है तो लश कॉप जो है अभी यहीं रहेगा. तो उसको एक लेटर दिया और बोला कि मेरे दोस्त से जाके मिलो, वो तुम्हें कुछ काम देगा, एंड डू द वर्क प्रॉपरली एंड डोंट ड्रिंक. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, ठीक है. ये जो है ये उनके लाइफ को स्पॉइल कर दिया था. लश कॉप के जो लाइफ है वो जस्ट बिकॉज ऑफ ड्रिंकिंग हैबिट इट वॉज स्पॉइल्ड. ओके, इट वॉज टोटली स्पॉइल्ड. बट नाउ वी कैन सी दैट देर इज अ चेंज इन लश कॉप बिकॉज नाउ ही हैज नॉट एनी काइंड ऑफ ऑब्जेक्शन टू डू एनी वर्क. ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन है. ठीक है, तो इसके आगे लेट्स सी क्या हो रहा है. ओके, नाउ आई नीड टू गिव रेस्ट टू माय थ्रोट एंड आई वुड लाइक टू आस्क माय डियर स्टूडेंट्स टू रीड. सो विल यू, सर कैन आई रीड? ओके ओके, वेरी गुड भाविया, यस रीड. प्लीज्ड एट हैविंग पुट अ मैन ऑन द राइट पाथ सर्जी पाथ list of kidding on the shoulder and even gave him his hand at parting. Leshov took the letter and from that day forth come no more to the yard for work. 2 years went by. Then one evening, as Sergia was standing at the ticket window of a theater paying for his seat, he noticed a little man beside him with a coarse collar of curly fur and a warm silky skin cap and little individual timely asked the ticket seller for a seat in the gallery and paid for it in copper coin. Okay, Bhavya, nice attempt. So, Bhavya, you need to do the practice of reading in home also, okay? Carry on with it. Well tried. Good. So, pleased at having put a man on the right path, Sergei blushed off kindly on the shoulder and even gave him his hand at parting. So, first time... gave him his hand, that means handshake करना, ठीक है. So सरगई ने लश्कप को टैप किया, शाबाशी दिया और उसका हाथ भी मिलाया. पार्टिंग का इसका मतलब होता है departing, ठीक है. Departing is the synonym of parting. अब यहाँ से तो सरगई जा रहा है कहीं और, तो बाय बोलना एक तरह से parting. और he was pleased, who? Sergei was very pleased at having put a man on the right path. ठीक है, लेकिन यहाँ कहानी कुछ और है, एक twist है और you can say एक suspension है, आगे पता चलेगा. Lushkov took the letter and from that day Ford came no more to the yard for work. So Ford मतलब future, ठीक है. आने वाले टाइम में वो कभी दोबारा सरगई के घर वापस नहीं आया, ठीक है, उस दिन के बाद से. और वो लेटर लेके पहुंच गए दोस्त के पास. किसके दोस्त के पास? सरगई के दोस्त के पास, टू फाइंड द जॉब. इट वॉज जॉब ऑफ राइटिंग,
you know that. Okay, so it is fourth means future. दोबारा जो है सरगई के घर लश्कोव नहीं आया. 2 years went by. Then one evening, as Sergei was standing at the ticket window of a theater, paying for his ticket, he noticed a little man beside him with a coat collar of curly fur and a worn sealskin cap. So, 2 साल हो गया एक थिएटर में सरगई मूवी तो नहीं, उस जमाने में ड्रामा हुआ करता था. एक ड्रामा देखने गया थिएटर में. अब वहां टिकट विंडो के पास उन्होंने एक छोटा सा आदमी को नोटिस किया, लिटिल मैन विथ विथ अ कोट कॉलर ऑफ कर्ली फर, फॉर यू नो जो बाल होते हैं जैसे बकरी के या भालू के, उन लोग कोट में यूज करते हैं ना फर. एंड वर्न सील स्किन कैप, वर्न मतलब यू नो जो बहुत यूज हो चुका है, बर्न आउट बोलते हैं ना, यूज हो चुका, तो एक कैप पहने हुए जो काफी यूज हो चुका है. दिस लिटिल इंडिविजुअल टिमिडली आस्क्ड द टिकट सेलर फॉर अ सीट इन द गैलरी एंड पेड फॉर इट इन कॉपर कॉइंस. तो वो जो लिटिल इंडिविजुअल है उन्होंने टिमिडली बहुत ही प्यार, मतलब क्या बोलना चाहिए, अदब से टिकट सेलर से सीट मांगा और एक कॉपर कॉइन पे कर दिया. ठीक है, अब ये लिटिल इंडिविजुअल है कौन? तो आई थिंक यू कैन गेस हु इज द लिटिल इंडिविजुअल. यस, एनीवन इन द क्लास? ये जो टिकट काउंटर के पास ये जो लिटिल इंडिविजुअल है ये कौन है? यस माय डियर स्टूडेंट्स, आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर. ओके, मे बी लश्कोव करेक्ट हो सकता है. Anyone else? Gaurav is saying the maid. Okay. Krishika is saying Lashkov. Mili bhi Lashkov kahi ye kari hai. Harit bol raha hai Lashkov. Chalo theek hai. Baki log, what do you say? 44 participants in the class, but very few responses, which is not good actually. You must give your रेस्पॉन्स. संयम लश्कोव, बट मेरे को तो नहीं लग रहा लश्कोव, अगर लश्कोव होता तो यहाँ पर लिटिल इंडिविजुअल क्यों बोलते? अच्छा, इसका क्या रीजन हो सकता है? सोचो जरा, अगर वो लश्कोव ही है तो फिर यहाँ लिटिल इंडिविजुअल बोलने का क्या मतलब है? मतलब व्हाई देयर इज नीड टू मेंशन लिटिल इंडिविजुअल? एनी आइडिया? चलो मान लेते हैं कि हाँ लश्कोव ही है, तो यहाँ पे लश्कोव क्यों नहीं बोला गया? प्रियांश बोल रहा है लश्कोव, ठीक है. खुशील सुराना, लश्कोव, लश्कोव. यस मिली, यू वांट टू से समथिंग? सर, बिकॉज़ वो दूर से देख रहा था, वो पास से नहीं देखा, उसको पता नहीं चला कौन है. मेबी वो पास से ही देखा है टिकट. चलो, एक अच्छा रीजन था. गुड, वेरी गुड. मतलब आंसर आपका 90% करेक्ट है, 10% कंसिडरेबल है, कोई बात नहीं. भाव्या कह रहा है नो सर. मतलब क्या नो? ठीक है, सो द आंसर ऑफ मिली इज करेक्ट एक्चुअली. यस, इट द लिटिल इंडिविजुअल एक्चुअली इट इज लश्कोव. ठीक है, लेकिन यहाँ पर लिटिल इंडिविजुअल इसीलिए कहा गया है बिकॉज सरगई कुड नॉट रिकॉग्नाइज द मैन. एंड यू नो व्हाट, आफ्टर टू इयर्स यू नो इट्स अ लॉन्ग टाइम, यू कैन से लॉन्ग पैसेज ऑफ टाइम. सो ही कुड नॉट रिकॉग्नाइज द मैन, दैट्स व्हाई इट इज रिटन लिटिल इंडिविजुअल. नेक्स्ट. हाँ, हु इज गोइंग टू रीड नाउ? यस, anyone in the class? Shall I ask the name? Sir, I. Bhavik. Okay, Bhavik. Yes, sir. Okay, Pari has raised hand. Yes, sir. Pari and Mili, I could see you want to read.
Next paragraph. Yes, Bhavik, continue. Lashkov is dead to you, cried Sergei, recognizing in the little man his former wood chopper. How are you? What are you doing? How is everything with you? All right, I am a notary, a person authorized to perform certain legal formalities now and am paid 35 rubles a month. Thank heaven. That's fine. I am delighted for your sake. I am very, very glad, Lashkov. You see, you are my godson in a sense. I gave you a push along the right path. You know, do you remember what a roasting I gave you? Ah, I nearly had you sinking into the ground at my feet that day. Thank you, old man, for not forgetting my words. Okay, good, Bhavik. Very nice. Mili, you can read this again, no problem. Sir, Lashkov, is that you? Cried Sergei, recognizing in the little man his former wood chopper. How are you? What are you doing? How is everything with you? All right, I am notary, a person authorized to perform certain legal formalities. Now and am paid 35 rubles a month. Thank heaven, that's fine. I am delighted for your sake. I am very, very glad, Lashkov. You see, you are my godson. In a sense, I gave you a push along the right path, you know. Do you remember what a roasting I gave you? I nearly had you sinking into the ground at my feet that day. Thank you, old man, for not getting my words. For not forgetting. Okay. So, yes, of course, so we can understand that Sergei could not recognize at the first sight. जस्ट एट द टिकट विंडो है ना, टिकट विंडो के पास उन्होंने इसीलिए लिटिल इंडिविजुअल कहा क्योंकि उन्होंने पहचान नहीं पाए, लेकिन थोड़े देर बाद वो पहचान लिए. एंड देन ही वॉज यू नो ही क्राइड, Lashkov, इज दैट यू? क्राइड Sergei, रिकग्नाइजिंग इन द लिटिल मैन हिज फॉर्मर वुड चॉपर. ठीक है, फॉर्मर, जैसे हमारे इंडियन टीम के फॉर्मर कैप्टन महेंद्र सिंह धोनी. सो जस्ट लाइक फॉर्मर वुड चॉपर, हाउ आर यू? व्हाट आर यू डूइंग? हाउ इज एवरीथिंग विथ यू? सो नाउ सी, इट वाज ऑफ कोर्स अनएक्सपेक्टेड फॉर Sergei कि Lashkov को यहां देखना, और मतलब नाउ ही इज क्वाइट अ जेंटलमैन. अब जो है Lashkov एक जेंटलमैन बन गए हैं, और उनको देख के Sergei बहुत सरप्राइज रहा. ही वॉज एस्टोनिश्ड एंड यू कैन सी ही वॉज सो कंसर्न्ड टू नो अबाउट हिम दैट कंटिन्यूअसली ही आस्क्ड, हाउ आर यू? व्हाट आर यू डूइंग? हाउ इज एवरीथिंग विथ यू? ओके, सो ही इज वेरी वेरी इंटरेस्टेड टू नो अबाउट Lashkov. ठीक है, सो Lashkov बहुत अदब से जवाब देते हैं, ऑल राइट, आई एम अ नोटरी. Now I am paid 35 rubles a month. So a notary jo hai, person authorized to perform certain legal informalities. Jaise aapko ghar ka kiranama banana hai to aap notary ke paas ja sakte hain. To notary aapko ek letter type karke denge ek sarkari dastavej mein, fir wo sign hoke aata hai. To ek notary ka kaam hai legal jo documents banane ka, wo uska kaam notary ka hota hai. So he has got the job of a notary and it is well paid also. Monthly 35 rubles. ठीक है, अच्छा कितने rubles में एक कोपेक होता है, याद है क्या? हम लोग शुरू में पढ़े थे रूबल बड़ा है कि कोपेक? कृषि का, यस, राइट आंसर. नहीं बेटा हरित,
20 रूबल में एक कोपेक नहीं होता है, कोपेक। ओके सो एक बार रिकॉर्डेड लाइव क्लास को देखोगे तो पता चल जाएगा, ठीक है। सो नाउ लश्कोव, ही हैज अ व्हाइट कॉलर जॉब एंड यू नो ही इज ऑल्सो वेल पेड, ठीक है, बहुत अच्छा खासा उनको सैलरी भी मिल रहा है। देन व्हाट सर्गेई सेड, थैंक हेवन, यहाँ पर हेवन का मतलब गॉड, ठीक है। सो सर्गेई ने कहा गॉड दैट्स फाइन, आई एम डिलाइटेड फॉर योर सेक, आई एम वेरी वेरी ग्लैड लश्कोव, यू सी यू आर माई गॉड सन, यू आर माई गॉड सन इन अ सेंस, आई गेव यू अ पुश अलोंग द राइट पाथ, यू नो डू यू रिमेंबर वॉट अ रोस्टिंग आई गेव यू, I nearly had you sinking into the ground at my feet that day. Thank you, old man, for not forgetting my words. So, a long sentence you can see here, you know, a long speech from Sergei. ठीक है, Sergei ने कहा कि wow, thank God, that's fine, बहुत अच्छी बात है. I'm delighted for your sake. मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ. ठीक है. I am very very glad. मतलब why he is saying so, you know what? Because Sergei को ये लगता है कि Lashkov की जो life change हुआ है उसके पीछे पूरा पूरा Sergei का हाथ है, ठीक है। उन्होंने कहा कि you see you are my godson. Godson का मतलब see जैसे अभी Lashkov को अच्छा आदमी बनाने का पीछे किसका हाथ था? Sergei का। Sergei को ऐसा लग रहा है पूरा पूरा हाथ उसी का था, तो उसके बेटे जैसा हो गया वो, है ना, इन अ सेंस, ठीक है। मतलब गॉड ने तुम्हें मेरे पास भेजा, एंड आई एम जस्ट लाइक योर फादर, आई गाइडेड यू इन अ राइट वे सो दैट यू हैव बिकम अ नोटरी नाउ। तो ये उनका थिंकिंग था, आई गेव यू अ पुश अलोंग द राइट पाथ, यू नो। अब उसके बाद क्या बोलते हैं, डू यू रिमेंबर व्हाट अ रोस्टिंग आई गेव यू, उस दिन जो मतलब फर्स्ट टाइम भीख मांगा, फिर सेकंड टाइम भीख मांगने आया तो नया कहानी बनाया, फिर वो पहचान गए Sergei, तो उसने फिर उसको बहुत एक तरह से बोलना चाहिए कि रूडली बात किया, तो उसी दिन को बोल रहे हैं कि आप तुमको याद है मैं तुम्हें कितना रोस्ट किया था, आई नियरली हैड यू सिंकिंग इन टू द ग्राउंड एट माई फीट दैट डे। मतलब वो तो पैर पकड़ लिया था ना लगभग, कौन, लश्कोव ने, क्योंकि Sergei ने उसे डराया था कि मैं पुलिस को कॉल करता हूँ, लेट देम टेक यू जेल, ठीक है, मैं जेल ले जाए तो तुम्हें समझ में आएगा। तो देन ही प्लीड, मतलब बहुत मतलब क्या बोलना चाहिए, रिक्वेस्ट किया, लगभग उसे पैर तक पकड़ लिया। देन ही सेड थैंक यू ओल्ड मैन फॉर नॉट फॉरगेटिंग माई वर्ड्स, ठीक है। तो यहाँ पर पूरा क्रेडिट जो है वो Sergei अपने आप में ले रहा है, लेकिन एक्चुअली क्रेडिट किसी और का भी है, तो फटाफट देख लेते हैं। Sergei Lashkov कह रहा है थैंक यू टू, सेड Lashkov, इफ आई हैडन्ट कम टू यू देन आई माइट स्टिल हैव बीन कॉलिंग माई सेल्फ अ टीचर और अ स्टूडेंट टू दिस डे, यस बाय फ्लाइंग टू योर प्रोटेक्शन आई ड्रैग माई सेल्फ आउट ऑफ अ पिट, आई एम वेरी ग्लैड Indeed. So Sergei को ये thank you कह रहा है, that means वो gratitude show कर रहा है ना। हाँ yes Pari, of course I will give you chance, थोड़ा सा time बाकी है, इसका next वाला you just read. So Lashkov thanks बोल रहा है Sergei को, और वो ये भी accept कर रहा है कि if I hadn't come to you, अगर मैं तुम्हारे पास नहीं आता, देन आई माइट स्टिल हैव बीन कॉलिंग माई सेल्फ अ टीचर और अ स्टूडेंट, मतलब मुझे अभी भी झूठ बोलना पड़ता भीख मांगने के लिए, ठीक है। बट बाई फ्लाइंग टू योर प्रोटेक्शन आई ड्रैग्ड माई सेल्फ आउट ऑफ अ पिट, ठीक है, मतलब पिट यहाँ पर कोई फिजिकल गड्ढा नहीं, पिट यहाँ मतलब उसकी जो लाइफ था वो तो दलदल में फंसा हुआ था लाइफ, वहां से निकल के बाहर आया, दैट इज बिकॉज ऑफ कोर्स Sergei।
तो सरगई ने बोला आई एम वेरी ग्लैड इनडीड, मैं बहुत बहुत ज्यादा खुश हूं. थैंक यू फॉर योर काइंड वर्ड्स एंड डीड्स, आई एम वेरी ग्रेटफुल टू यू एंड टू योर कुक. ये अब कहानी में एक ट्विस्ट आ रहा है. कुक जो है ओल्गा, शी वॉज नॉट हैप्पी, लेकिन यहां पर वो कुक को भी थैंक यू बोल रहा है. क्यों बोल रहा है? देखो, गॉड ब्लेस दैट गुड एंड नोबल वुमन, यू स्पोक फाइनली देन एंड आई शैल बी इंडेप्टेड to you to my dying day, but strictly speaking it was your cook Olga who saved me. So अभी तक जो है सरगई पूरा क्रेडिट ले रहा था, लेकिन यहाँ पर कुछ और ही पता चल रहा है हमें. कब कह रहा है कि God bless that good and noble woman, ठीक है. उसके बाद बोल रहा है कि you spoke finely then and I shall be indebted to you to my dying day. तो वो उसका भी एहसान मान रहा है, सरगई का भी एहसान मान रहा है कि मैं मरते दम तक आपका एहसान मंद रहूंगा. लेकिन स्ट्रिक्टली स्पीकिंग, स्ट्रिक्टली इन द सेंस कि वेरी क्लियरली, या यू कैन से कि जो जिस बात को काटा नहीं जा सकता, डिनाई नहीं किया जा सकता, स्ट्रिक्टली स्पीकिंग इट वॉज योर कुक ओल्गा हु सेव्ड मी. मुझे किसने बचाया? ओल्गा ने बचाया. अब कैसे? ये यस परी, रीड दिस पैराग्राफ फास्ट, वी हैव वन मिनट. परी जैन, यू वांटेड टू रीड. हाउ इज दैट व्हेन आई यूज्ड टू कम टू योर हाउस टू चॉप वुड शी यूज्ड टू बिगिन ओ यू शॉट शॉट यू ओ यू माइजरेबल क्रिएचर देयर इज नथिंग फॉर यू बट रुइन. एंड देन शी वुड सिट डाउन अपोजिट मी एंड ग्रो सैड. Look into my face and weep. Oh, you lucky, unlucky man. There is no pleasure for you in this world. And there will be none in the world to come. You drunkard, you will be burned in hell. Oh, you unhappy one. And so she would carry on. You know, in that strain, I can't tell you how much misery she suffered. How many tears she shed for my sake? Okay, very good. Very nicely read with proper intonation. Good. So.